तो गाइस देख सकते हो छोटा छोटा बच्चा लोग नदी के बीच में मछली पकड़ रहे हैं। हेलो गाइस, स्वागत करता हूँ इस ब्लॉग में। तो आप सभी लोग कैसे हो, आशा कर रहा हूँ अच्छा ही होंगे। तो गाइस मैं अभी भी हूँ मेरा खला का घर में। ये पीछे जो नदी था, कल इतना बारिश हुआ था, अभी भी बारिश हो रहा है। तो जो पीछे जो नदी है तो सब लोग मछली पकड़ रहे हैं। मैं वो आप सभी लोगों को दिखाऊंगा। तो मिलते हैं वो नदी के पार जाके। तो गाइस ये देख सकते हो, ये एक अंकल और भैया, आगे भी लोग हैं, सब लोग मछली पकड़ रहे हैं। तो देख सकते हो आप सभी लोग, कल रात इतना बारिश हुआ था, इतना बारिश हुआ, वो नदी का जो पानी है वो ज़्यादा हो गया और सब लोग मछली पकड़ रहे हैं। अभी मछली भी मिल रहे हैं सबको। तो गाइस देख सकते हो नदी के बीच में बच्चा लोग भी कितना मज़े कर रहे हैं, आप सभी लोग देख सकते हो। तो गाइस आप सभी को तो पता ही है, यूट्यूब में आगे बढ़ने के लिए आप सभी का बहुत सारा सपोर्ट चाहिए। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप सभी लोग मुझे सपोर्ट करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।